40 बंदे गली में बच्चे रोज दीवार पर पेशाब करते हैं, इस वजह से गली बहुत महकता है। काफी बार मारने डांटने के बाद भी बच्चे नहीं माने, पुलिस केस होने के बाद भी बच्चे नहीं माने। कभी बंदा हार मानकर उदास बैठ जाता है और काफी देर सोचने लगता है, और काफी देर सोचने के बाद अचानक दीवार में पेंटिंग बनाने लगता है। लेकिन ये पेंटिंग बना क्यों रहा है? जब बच्चे पुलिस से नहीं डरे तो इस पेंटिंग से क्या फर्क पड़ने वाला? लेकिन ये बंदा ऐसा क्या बना देता है जिससे बच्चे इस गली में कदम तक नहीं रखते हैं। क्या ये ट्रिक काम कर पाएगी? पर उसे देखने से पहले दोस्तों जिंदगी में हार कभी मत मानना, क्योंकि क्या पता जीत आपका इंतजार कर रहा हो। एग्जाम्पल में इस वीडियो को ही देखो, अगर ये लाइन दिल को छू गई तो वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, और हो सके तो ये वाला इमोजी कमेंट कर देना। लेकिन फोकट में देखने वाले तुरंत यहाँ से जा सकते हैं। तो दोस्तों अंत में ये बंदा गजब का एनाकोंडा सांप बना लेता है, और बच्चे जब इस गली में आते हैं तो डर कर भाग जाते हैं, और एक बच्चे की तो हार्ट अटैक से वही मौत हो जाती है।